अबे साले तू तो बोल रहा तेरे को टाइपिंग आती है। ये क्या बे तेरा 0 CPM 0 WPM एरर बता रहे हैं बाकी। अबे सीपीएम को छोड़ बे, कितना फास्ट चल तेरे को पता भी है? पता है इसको देख पहले। साले फास्ट चलाने से नहीं होता साले, 0 CPM है 0 WPM, ऊपर से 576 साले एरर करके बैठा है साले। फिनिश बता रहे, फिनिश नहीं है वो। सीपीएम? अरे सीपीएम मतलब वही ना, वो कंप्यूटर चलाने, और ये डब्ल्यूपीएम मतलब कि वो इस प्राइम मिनिस्टर। और साले देख रहा 576 रन बने हैं मेरे, 576 रन। कभी देखा है पूरे लाइफ में 576? और साले 0 सेकंड में पूरा खत्म किया हूँ। सारा सेकंड भी चालू नहीं है, फिनिश पूरा सारा कंप्यूटर हैंग हो गया। CPM मतलब कंप्यूटर चलाना, 576 रन मार दिए साले। टाइपिंग है क्रिकेट का मैदान नहीं, चोदू है क्या बे? CPM मतलब तेरा कंप्यूटर चलाना होगा। CPM मतलब होता है कैरेक्टर पर मिनट, और WPM मतलब होता है वर्ड पर मिनट। साले 576 एरर किए है तूने। साले बोल रहा है कि पार्ट टाइम जॉब करके भाई जेब खर्च निकाले। साला इधर ऐसे में तेरा जेब खर्च निकलेगा बे? टाइपिंग जॉब नहीं होगा साला।